अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों, इस वक्त सिल्ला वाली में मौजूद हूँ। रावलपिंडी रेसिंग पिजन क्लब की सेकंड रेस सोबागा एग्जैक्ट जगह है। सिल्ला वाली से रावलपिंडी की ये रेस है 220 GPS की 136 बर्ड्स ऑफ 8 पार्टिसिपेंट्स। और यहाँ पे मेरे साथ कुछ दोस्त अहबाब मौजूद हैं, उनके साथ आपका तारुफ कराता हूँ। ये शाइन रेसिंग पिजन क्लब से इनका ताल्लुक़ है जी। ये भाई यहाँ पे सारे रेस की प्रिपरेशन के लिए आए हुए हैं। सुफियान भाई से बात करता हूँ और उन्हीं से ही बात करते हैं और पूछते हैं शो के बारे में क्या कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सुफियान भाई खैरियत है? ठीक है, शुक्र खैरियत। सुफियान भाई हमारे शो के बारे में क्या कहेंगे? जी माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त शौक है। अब हम खड़े हैं जी इस टाइम सिला वाली से 15 किलोमीटर आगे सुबागा शहर है। इंशाल्लाह लिबरेट करवाने लगे हैं बर्ड 8:40 पे 136 बर्ड्स हैं जी। इंशाल्लाह शाइन क्लब हमारा आया हुआ है, एहसन वोरा साहब आए हुए हैं, हमारे इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं शाइन क्लब के, शान अर्शद साहब हैं, ये हमारे क्लब के मेंबर हैं, देव चीमा साहब हैं, ये हमारे क्लब के मेंबर हैं। तो इंशाल्लाह ताला भी बस मेरे ख्याल से टाइम हो गया है, 39 मिनट हो गए मेरे ख्याल से लिबरेट करवाएं जी। जी ज़रूर भाइयों, अभी यहाँ से 8:40 पे गो होने वाली है। 220 GPS 136 बर्ड्स 8 पार्टिसिपेंट्स। थोड़ी देर में भाइयों को शुगल दिखाते हैं। रावलपिंडी रेसिंग पिजन क्लब की सेकंड रेस 136 बर्ड्स 8 पार्टिसिपेंट्स, सिल्ला वाली टू रावलपिंडी 220 GPS। दुआ गो सब भाइयों के परिंदे खैर ऑफियत से घर को जाएं। कुछ ही देर में गो होगी, भाइयों को शुगल दिखाते हैं। भाईजान वेदर बिल्कुल क्लियर है, दूर दूर तक विजिबिलिटी है सही। सोबागा एग्जैक्ट जगह है, यहाँ से 1 किलोमीटर आगे सोबागा शहर है। सिल्ला वाली से हम 10 से 15 किलोमीटर आगे खड़े हैं इस टाइम। कुछ ही देर में बर्ड रिलीज़ होंगे। भाईजान लिबरेशन होने लगी है, थोड़ी देर में आपको भाइयों को शुगल दिखाते हैं। 8:45 पे इंशाल्लाह बर्ड्स लिबरेट हो जाएंगे। सब भाइयों ने अपनी अपनी पोजीशन संभालनी है। भाईजान एग्जैक्ट 1 मिनट रह गया गो होने में, बस अभी यहाँ से गो होती है और भाइयों को दिखाते हैं। 1 2 3 गो। बर्ड्स रिलीज हो गए जी। 136 बर्ड्स हैं जी। बहुत अच्छे चल पड़े हैं परिंदे। अल्लाह पाक खैर खैरियत से इन सब को अपने घर पहुंचाए।